अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद एएस। आज हम बनाने जा रहे हैं मिल्क पाउडर से रसगुल्ले की रेसिपी। मिल्क पाउडर से आपने गुलाब जामुन तो बहुत बार ट्राई किए होंगे, लेकिन ये आज हम बनाने जा रहे हैं मिल्क पाउडर से रसगुल्ले। आप यकीन करेंगे ये रसगुल्ले घर पे बनाए हैं। इनमें जूस चेक करें, ये कितने अंदर तक सॉफ्ट जूसी एंड रसीले हैं और कितने स्पंजी हैं। इनमें जाल देखें। तो ये सारे जो है ना मैंने घर पे तैयार किए हैं। सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तो चले शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने लेना है 500 ग्राम मिल्क पाउडर। मैं 500 ग्राम मिल्क पाउडर से बना रही हूँ, आप इसका हाफ भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने लेना है 500 ग्राम मिल्क पाउडर। फिर इसमें डालेंगे 50 ग्राम मैदा। 50 ग्राम मैदा डालेंगे। फिर इसमें डालेंगे 200 ग्राम कॉर्नस्टार्च यानी कि अरारोट। फिर इसमें जाएगी 1 चम्मच सूजी। फिर हम इसमें डालेंगे अंडे की सफ़ेदी। ये ऑयल नहीं है, अंडे की सफ़ेदी है। 4 अदद अंडों की सफ़ेदी है, ये ऑयल नहीं है। ये चेक करें आप, 4 अदद अंडों की सफ़ेदी है। इसमें जर्दी का इस्तेमाल नहीं होगा, सिर्फ़ और सिर्फ सफ़ेदी जाएगी, 4 अंडों की सफ़ेदी। तो फिर इसमें डालेंगे 4 अदद मसाले। 12 ग्राम ये बेकिंग पाउडर है, 4 ग्राम बेकिंग सोडा, 4 ग्राम अल्मोनियम और 4 ग्राम रेगुलेट डली वाला। ये चारों मसाले शामिल करने के बाद हम इसमें डालेंगे 1 गिलास पानी। पानी डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करेंगे तो ये लिक्विडी फॉर्म में आ जाएगा। आपने परेशान नहीं होना कि इसकी जो है ना वो कैसे इनकी बॉल्स बनेंगी, नहीं। ये देखें कुछ इस तरह से होगा। ये 1 घंटे के लिए हम छोड़ देंगे तो ये ख़ुद ब खुद जो है डो की फॉर्म में आ जाएगा। फिर हम इसे हाथों पे, हथेलियों पे तेल लगाएंगे और इसे पनीर जैसे मसलते हैं। इसकी गुठलियाँ ख़त्म करने के लिए इसे अच्छी तरह से मसल लेना है, इसकी गुठलियाँ ख़त्म कर लेनी है। दूसरी तरफ हम शीरा तैयार करेंगे। शीरा तैयार करने के लिए जो है हमने चीनी ली है 2 किलो, उसमें आधा किलो पानी डाला और 1 तार का शीरा हमने तैयार करना है। 1 तार का शीरा तैयार करेंगे और इसे अच्छी तरह से बॉईल करवा लेंगे। इसमें जाग लाने के लिए आपको किसी रेठे और किसी सरफ, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़े कम जो है वो बर्तन में बनाएं, छोटे बर्तन में बनाएं, तो ये आपका शीरा जो ख़ुद ब खुद जो है ना वो जाग पकड़ लेता है। इसमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये हमने बॉल्स बना ली हैं। बॉल्स बनाने के बाद हम इसमें आहिस्ता आहिस्ता शीरे को उबाल आएगा तो इसमें डालते चले जाएंगे। डालने के बाद हमने इसे 5 से 6 मिनट के लिए पकाना है। और इस पॉइंट में आपने करना ये है कि इसमें बार बार कहते हैं कि पानी डालें, जब ये पकने लग जाए तो शीरा गाढ़ा हो जाता है जी, पानी डालें। नहीं, आपने पानी नहीं डालना। आप पानी डालेंगे ना तो ये सारे अंदर ही जो हैं वो खस्ता हो जाएंगे, सारे बिखर जाएंगे। आपको एक भी बॉल जो है ना वो साबित नहीं इसकी मिलेगी, सारे बिखर जाएंगे। आपने इसमें पानी नहीं डालना। 5 से 6 मिनट के लिए आप चम्मच चलाते रहें और इसे पकाते रहें। ये देखें, ये साइज़ में ये देखें इंक्रीज़ हो गए हैं। इनकी लुक चेक करें, कोई फटा नहीं है, कोई कटा नहीं है, माशाल्लाह से बिल्कुल अच्छे और बिल्कुल जो है ना शाइनी बन के तैयार होंगे। तो आपको यकीन नहीं आएगा कि ये मिल्क पाउडर से बने हैं, वो भी बिना पनीर के हमने घर पे तैयार किए हैं। तो प्लीज़ जो है अभी तक आप हमारी वीडियो पे जुड़े हुए हैं तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल पे को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये चेक करें आप। तो ये जो है ना ये जब ये पक जाएंगे ना तो आपको एक बॉल उठानी है और आपने शीरे में डाल के चेक करनी है। जब वो खुद ब खुद नीचे बैठ जाएगी तो इसमें समझ लें गुठली नहीं है, कोई कुछ नहीं है। इसे अच्छी तरह से ये जाल वाला होगा अंदर से, तो जो है ना ये इसमें कोई गुठली वगैरह कुछ नहीं आएगी। आपने सिर्फ 5 से 6 मिनट तक पकाने। पकाने के बाद एक उठाएं और शीरे में डाल लें। दूसरा शीरा यहाँ पे अच्छा हमने नरम रखना है, ठंडा भी हो और नरम भी हो। उसे पहले तैयार कर ले 2 किलो। ये जो है ना वो पहले मैंने एक बैच तैयार कर लिया था, तो अब ये दूसरा बैच में तैयार कर रही हूँ। तो ये देखिए ये डाला है हमने, ये अंदर चला गया। तो बस आपने देखना ये है कि एक डाल के चेक करें वो अंदर बैठ रहा है तो आप जो है ना चूल्हा बंद करें और उसे आहिस्ता से निकालें। चम्मच इसमें ज़्यादा नहीं डालनी क्योंकि ये गर्म होंगे तो सॉफ्ट होंगे बहुत ज़्यादा,
तो आराम से आपने इसे चम्मच में उठाना है तो शीरे में डाल लेना। वो शीरा जो है ना वो याद रहे बिल्कुल जो है ना वो थोड़ा सा नरम शीरा है, यानी कि उसमें अगर हमने 2 किलो चीनी ली थी तो हमने उसमें 3 किलो पानी डाला है। नरम शीरा है और ठंडा है, उसे पहले बना के रख लें। जब हम इसकी डो तैयार करने लगे ना तो पहले ही इसका शीरा जो है ना वो तैयार करके रख लें। जब तक हम इसकी बॉल्स वगैरह बनाएंगे तो वो ठंडा हो चुका होगा। ठीक है जी। तो आपने करना ये देखें, आहिस्ता आहिस्ता उठाएं और डालें। ये देखें बिल्कुल अंदर बैठ गए हैं, इनमें कोई गुठली वगैरह कुछ नहीं होगा। ये देखें इसी तरह से जो है अब मैंने दोबारा से दूसरा पैच तैयार कर लिया है। ये सिर्फ आधा किलो मिल्क पाउडर से हैं। ये देखें कितने सॉफ्ट और जूसी और कितने ज़्यादा आपके बन के तैयार हो जाएंगे। ये देखें आपने फिर से हमने इसमें डालना दूसरा पैच तैयार किया है। पहले मैंने 2 पैच तैयार किए हैं तो वो वाइट कलर में है। अब इसमें जो है ना मैं येलो फूड कलर का इस्तेमाल करूँगी। आप चाहें तो वाइट रख लें, आप चाहें तो इसमें पिंक कलर शामिल कर लें। जौन सा आपको कलर पसंद है तो वो आप इसमें शामिल कर सकते हैं। मैंने इसमें येलो कलर डाला है। आप चाहें तो इसकी डो में भी लगा सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे शीरे में डाल लिया था। ये दूसरा पैच जब ऑलमोस्ट तैयार होने लग गया था तो फिर मैंने जो है ना इसमें फूड कलर शामिल किया येलो कलर में। तो ये देखें ये येलो हो जाएंगे येलो कलर के। फिर ये अच्छी तरह से हमने इसे 5 से 6 मिनट के लिए पकाना है। और याद रहे आपने इसे घुमाते रहना, घुमाएंगे ना तो ये चारों साइडों से पक जाते हैं। अगर एक साइड में से छोड़ देंगे ना तो होगा ये कि एक साइड से पक जाएंगे, जब हम इसे शीरे में डालेंगे तो दूसरी साइड से जो है ना वो गुठली पकड़ लेंगे, चपटे हो जाएंगे। ठीक है, तो हमने घुमाते रहना है, इसे पकाते रहना है। पकाने के बाद ये देखें जी ये पक गए हैं। 5 से 6 मिनट के अंदर ये पक जाते हैं। जिसके जो है 5 से 6 मिनट ना पकें, आपके शीरे के अंदर डाल रहे हैं वो नीचे नहीं बैठ रहे तो 1 से 2 मिनट और पका लें, इसका कोई ज़्यादा इशू नहीं है। एक डाल के चेक करें हो रहे हैं तो चूल्हा फ़ौरन से बंद कर दें और ये डाल के चेक कर लें। ये देखें जी ये हमने आधा किलो जो है ना मिल्क पाउडर से तैयार किए हैं। तो आप ये चेक करें कितने खस्ता और कितने जो है ना वो आपके खूबसूरत जो है ना जूसी नरम तैयार हुए हैं। ये देखें ये अब इनकी फाइनल लुक है। तो ये देखें ये इनकी फाइनल लुक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।